मेरे पेशेंट बैठे हैं सामने, तो आज इनका ट्रीटमेंट होने जा रहा है, जो कि मैं सुबह आके 8 बजे हम अब पहुंचते हैं यहाँ पे। 8 बजे के बाद आने के बाद सबसे पहले पूछते हैं जो कि पेशेंट से कि आपने खाली पेट दवाई खाया या नहीं। हाँ खाया। खा लिया, ठीक है। चाय पी लिया? हाँ जी चाय पी लिया। तो चाय इनसे पूछ लिया, उसके बाद हम क्या करते हैं, सैनिटाइज यूज करते हैं। सैनिटाइज यूज करने के बाद ही हम जो कि काम करते हैं, कोई भी काम करना हो या तो उनको वॉकिंग कराना है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा काम है जो कि वॉकिंग कराना सुबह आके। उसके बाद में इनका डाइट प्लान करना, उसके बाद इनका शुगर चेक करना, तो साथ में इनका ड्रेसिंग करना है, जो कि हाथ में इनकी ड्रेसिंग चल रहा है, जो कि इनको पट्टी करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम करेंगे, पेशेंट्स कॉन्शियस है। अलग अलग पेशेंट हो सकते हैं, जैसे कि आईसीयू वाले पेशेंट हो सकते हैं, हार्ट अटैक वाले पेशेंट हो सकते हैं, किडनी वाले भी पेशेंट हो सकते हैं, बट मेरे पास कॉन्शियस है, बहुत ही आराम से खुद ही कर लेते हैं, खुद ही खा लेते हैं, बहुत ही अच्छे पेशेंट है। तो इनको वॉक कराते हैं, तो चलो चलते हैं, चलो। तो होम केयर का काम ही ये है कि इनका केयर करना, 12 घंटे बस इनके पास ही करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्टिंग में जो कि 5 या 6 बार कराते हैं, बट नॉर्मली उसका 10 बार 20 बार आगे ऐसे बढ़ता रहता है। जो